हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल पे। दोस्तों मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ नॉइस की आईकॉन 3 स्मार्ट वॉच। दोस्तों अब देखते हैं इसमें क्या है। ये मैंने डिस्प्लेस किया है, बॉक्स को, पन्नी को सेपरेट किया। अब हम चार्ज वॉच है, ऑलरेडी ओपन हो चुकी है। दोस्तों ये इस बटन के द्वारा ये वॉच फेसेस चेंज हो रहे हैं यहाँ पे, और अब बटन के द्वारा इसे चेंज कर सकते हैं।